हेलो फ्रेंड्स क्यानी स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए रेट कलर के सब्सक्राइब पटन पर क्लिक करना बिल्कुल न भूलें तो दोस्तों आज किस वीड कहते किसी हैं रात को सोते समय किसी कारण से सांस के आने और जाने में एक रुकावट होती है और इस रुकावट की बज़े से जो कंपन की आवाज पैदा होती है उसे ही कहा जाता है अब सांस लेने में या छोगने में रुकावट जो होती है वह आपकी नाक से भी हो सकती है और गले से भी हो सकती है तो दोस्तों ये हुई एक basic information अब जानते हैं कि इसके पीछे क्या सारी कारंग हो सकते हैं तो सबसे पहले यदि हम बात करें तो होता है गले या फिर जीब का धीला पगना गले और जीब की मांसपेसियां नीन में धीली पग जाती है जो पीछे की तरफ लटक कर सांस आने और जाने वाले रास्ते को सकरा कर देती है रास्ता जितना अधिक सकरा होता है खरनाटी की आवा जितनी अधिक होती है कभी कभी रास्ता विलकुल अबरुद हो जाता है जिससे सांस बंद हो जाती है और ऐसी अवस्ता को sleep apnea कहा जाता है और ये काफी ज़्यादा नुकसान दैक होती है ऐसे बहुत ज़्यादा गहरी नीन्द के कारण होता है शराब के नसे के कारण होता है स्मोकिंग के कारण होता है नीन्द की गोलियां यदि आप लेते हैं तो इस वज़े से भी ये सारी problem हो जाता है नाक बंद हो जाती है तो इस वज़े से भी कई सारे लोगों को खरनाटे आ जाते हैं इसके लाबा गले में या फिर नाक में किसी तरह का infection है यदि किसी तरह की जलन या फिर सूजन है तो ये कारण भी होता है खरनाटे का जो होता है मुटापा अधिकान सर आपने देखा होगा कि जो लोग healthy होते हैं सामाने से जादा मोटे होते हैं उन लोगों को भी खरनाटे आने की सिकायत होती है मुटापे के कारण गले में मान सदिक होने के कारण गले में लटकने की इसकी संभावना काफी जादा हो जाती है जिस वज़े से खरनाटे आते हैं और जिन वो और जो काकलव होता है यदि इसका साइज बड़ा होता है तो इस तरह के लोगों को खर्राटे अधिक आते हैं इसके लाबा एक और रीजन होता है अनुवान शिक्ता याने कि आपका जेनेटिक कारण आपके गले का साइज ताडू और गले के टिशू आधि अनुवनसिक होते हैं इन कारणों से यदि आपके घर में किसी को अधिक खर्राटे आते हैं तो हो सकता है कि आने वाले सब्वे में आपको भी खर्राटे आएं तो दूस्तों ये थे कुछ कारण जो कि खर्राटे आने के होते हैं उमेद करती हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होग झाल झाल